अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हमारे पास होंडा सिटी आई है जो कि होंडा कंपनी की है। लेकिन अगर हम इसमें आपको सिस्टम दिखाते चलें तो इसमें प्रॉब्लम आ रही है, और जो प्रॉब्लम आ रही है वो भी काफ़ी हैवी है। जी, तो अगर हम इसमें प्रॉब्लम की बात करें तो इनको प्रॉब्लम आ रही है इसकी नॉइज़ से, जो कि अगर हम बंद गाड़ी में सिस्टम सुनते हैं तो उसमें इनको कोई प्रॉब्लम नहीं आती, और यूं ही जब हम इसको गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो आपको भी स्पीकरों में से इस वक्त कोई नॉइज़ वगैरह नहीं आ रही होगी। मैं पास करता हूं, ठीक है। तो इनको जो प्रॉब्लम आ रही है वो गाड़ी स्टार्ट से नॉइज़ की प्रॉब्लम आ रही है। ये अगर आप सुने तो शायद आपको सुनाई दे रही हो, ये तो ये तकरीबन हमारे यहाँ पे हर दूसरी गाड़ी में ये मसला आता है। तो बाज़ लोग तो इसको बहुत ज़्यादा सेंसिटिवली लेते हैं कि इसमें रहा नहीं जाता उनसे, और बाज़ लोग जो है वो कहते हैं ठीक है। तो इनमें जो इनको प्रॉब्लम आ रही है, इन्होंने क्या किया है जी, ये डब्बी भी लगवाई है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये वाली आरसी भी जो है अच्छी वाली जो उन्होंने लगवाई है, काफ़ी कॉस्टली उन्होंने ये काम करवाया है। और इसके अलावा भी उन्होंने एक दो चीज़ें हैं जो लगाई हैं। जी, तो इस नॉइज़ को उन्होंने बंद करने के लिए ये डब्बी जैसी चीज़ है, इसको हाई इनपुट बोलते हैं, ये भी उन्होंने लगवाई है। और इसके साथ साथ ये महंगी वाली आरसी भी लगवाई है जिसको जेन्युइन कहा जाता है। ये वाली भी है, ये वाली भी लगवा के देखी है, लेकिन इनका प्रॉब्लम हल नहीं हो रहा। अब इसको हल करने के लिए हमने एक नया तरीकाकार सोचना है कि वो क्या है। इसमें जो मुझे समझ आ रही है वो ये आ रही है कि हम इसको अगर ये डब्बी जो उन्होंने यहाँ पे लगाई है, इसको अगर हम कहीं और शिफ्ट करते हैं तो उसमें हमें पॉसिबिलिटी है कि हमारी जो नॉइज़ है वो कम हो जाए। क्योंकि इसके साथ जो मैंने नोट किया है अपने थोड़े से तजर्बे में, उसमें ये बात समझ आई है कि अगर हम इसकी लेंथ को कम करें या हम कोई सही वाली जो जेन्युइन जो कि ओरिजिनल होती है अगर वो लीड इस्तेमाल करें तो उसके ज़रिए हमें अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। ये देखें, ये नई लीड है और इसका ये हाल चेक कर लें आप, अंदर से क्या है ये और बाहर से क्या है ये। जेन्युइन बोल के लगा देते हैं। ये मैंने काटी भी है, इसलिए ही काटी है कि ये भी प्रॉब्लम करती थी। तो ये इसमें से है। अगर इनके हम सिस्टम की बात करें तो ये सिस्टम है इनका पीछे, ये अभी मैंने सीट उठाई है जी। ये सिस्टम है इनका लगा हुआ पीछे, एक 4 चैनल एम्पलीफायर लगा हुआ है और एक 2 चैनल लगा हुआ है रॉक मार्स का। तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है इनको इन चीज़ों से। इन चीज़ों के हल के लिए हमने क्या किया है कि अगर हम आरसी की लेंथ, अक्सर ये प्रॉब्लम जो है लेंथ बड़ी होने की वजह से ये प्रॉब्लम आती हैं, अगर हम इस लेंथ को कम कर दें तो उसके ज़रिए हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा जी गाइस, तो इसकी लेंथ कम करने के लिए, आरसी लीड की लेंथ कम करने के लिए हमने दो चीज़ें करनी हैं। एक तो हमने ये वायर डालनी है इसकी, ये वायर हम इसके पीछे से जो इसकी स्पीकर आउट है वहाँ से डालेंगे और यहाँ से लेके इसको घुमा के हम पीछे ले आएंगे जहाँ तक हमारा एम्पलीफायर लगना है। तो आफ्टर दैट हमने फिर क्या करना है जी, इसमें हमारी जो डिब्बी है जो इनकी है, ये तो खैर पुरानी है, हम यहाँ पे नई डब्बी एक लगा के देंगे इनको, और साथ ही साथ हम इनको लगा के देंगे एक आरसी लीड जो कि ओरिजिनल होगी, सही वाली ओरिजिनल होगी। लेकिन जो ओरिजिनल है उसकी लेंथ कम है, तो इसलिए जो है ना वो कामयाबी है जी। ये वाली ओरिजिनल आरसीज़ नहीं लगानी हमने, क्योंकि ये लगा के तजर्बे सारे कर चुके हैं। हमने जो लगानी है जी, तो जो हमने आरसी लगानी है वो इस टाइप की आरसी है, यानी कि यही आरसी है जो हमने इसमें यूज़ करनी है। आरसी के आउट अगर इसकी पिनों को आप देखें तो आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि कितनी फ़ाइन और शाइन है। और इस तार को मैंने कटिंग करके भी देखा है, इसके अंदर जो वायर है वो बड़ी स्मूथ और रोल वायर है, जो शील्ड वायर होती है वो है। तो ये अब हम इसमें इंस्टॉल करेंगे और इसकी नॉइज़ जो है वो
उसको ख़त्म करेंगे। तो लेट्स सी जी। तो अब हम चलते हैं गाड़ी के अंदर और अपना काम शुरू करते हैं जी। तो तार हम यहाँ तक ले आए हैं, इसकी वायर हमारी यहाँ तक आ गई है। और लो जी, ये इनकी पुरानी आरसी भी आ गई है जो पहले इन्होंने यूज़ की हुई है। ये भी आरसी, ये वाली भी है। तो अब हम इसके स्क्रूज़ रिमूव करेंगे और इसको नीचे उतारेंगे। ये स्क्रूज़ हैं इसके। जी अब हम इसको बाहर निकालते हैं जी। ये हमारा फटा आ गया। लो जी, ये बैक वायरिंग आ गई है जी। ये इनकी आरसी है, इन्होंने ये भी यूज़ की है और भी हैं। चलें हम अपना काम अब करते हैं जी। जी तो अब हमने इसको फाइनलाइज़ किया है। ये इनकी ही अपनी डब्बी इस्तेमाल हो चुकी है। चेक किया हमने तो वो यानी कि ठीक थी ये। तो हमने कहा उनकी बचत कर ली जाए थोड़ी सी। तो इसमें हमने आरसी अपनी लगा दी है। और अब हम गाड़ी स्टार्ट करके चेक करते हैं जी नॉइज़ क्या कहती है जी। काफ़ी एक्साइटेड हुई हैं देखने के लिए कि स्टार्टिंग के बाद हमें क्या रिस्पॉन्स आता है। हमारी मेहनत है, पसीना है और हमारा दिमाग भी है। लेट्स सी, हम देखते हैं क्या रिज़ल्ट है। नहीं जी, ये हमने गाड़ी स्टार्ट कर ली है इसकी। और अगर हम इसकी नॉइज़ चेक करें तो वाह, नो नॉइज़। इतनी ज़्यादा आरपीएम की रेस भी देने के बाद नो नॉइज़, कोई कुछ नहीं है। आप सुन सकते हैं, ये स्पीकर है इसका, कमाल हो गया। तो ज़बरदस्त है जी। ये हमने काम किया है इसका। ये 2 तारें लेके आए हैं और आगे हमने ये एक हाई इनपुट बॉक्स लगा के साथ में है एक आरसी लगा के जो है हमने इसको कंट्रोल किया है। तो इसमें ये इसका हुआ कि लेंथ ख़त्म होने की वजह से या लेंथ छोटी होने की वजह से अक्सर जो प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, बाज़ दफ़ा होता है कि गाड़ी की अल्टरनेटर करंट के पास से अगर वायर गुज़र जाए तो उसकी वजह से भी प्रॉब्लम आ जाती है कि मैग्नेटिक फ्लक्स पैदा होने की वजह से इस तरह के मसले मसाइल आ जाते हैं। तो बेहतर तो यही होता है कि एम्पलीफायर के पास आरसी हो, अगर थोड़ी दूर भी हो तो उसमें फिर ऐसे इसको कंट्रोल किया जा सकता है। तो अब इंशाल्लाह ताला ये हमारी आज की वीडियो थी। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट हम किसी नई वीडियो के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जी खुदा हाफ़िज़।